हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। दोस्तों ये है प्राणाचार का कासांतक कफ सिरप। कासांतक अभी आप जानते हैं दोस्तों, वायरल थोड़ा है। कभी बारिश होती है, कभी धूप निकलती है, तो उसमें खांसी यानी गले की खराबी होना स्वाभाविक है। इसकी 23 मैन्युफैक्चरिंग, 26 एक्सपायरी। मार्केटिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग बाय प्राणाचार। पूरा एड्रेस, कस्टमर केयर नंबर भी है। आप इनसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं कस्टमर केयर पे। हेल्पफुल इन कॉमन कफ एंड कोल्ड, इसके इंडिकेशन है। कासांतक कफ सिरप है प्राणाचार की ओर से। इसके कंटेंट्स अगर हम पढ़ते हैं तो इसमें सबसे वासा पत्र है, कंटकारी है, टंकड़ पुष्प है, सोमकल्प है, काकरा है और पीपली है, और एंड में है मिश्री। इसमें आप देखेंगे दोस्तों, एक खास बात है, इन्हें शुगर बेंजोनेट का यूज़ नहीं किया, इसमें मिश्री का यूज़ किया है। डोसेज इसमें बताया है 2-2 चम्मच दिन में 3 बार। तो कासांतक आप इसको ले सकते हैं दोस्तों, इफ़ेक्टिव है काफ़ी। अभी तक जिसको दिया है उनके रिज़ल्ट अच्छे आए हैं। फिजिशियन सैंपल है, इसलिए मैं वीडियो में इनको कवर करता हूँ। इनकी जो बड़ी पैकेजिंग आती है वो भी अलग उससे आती है। सेम बैच के आते हैं। 26 एक्सपायरी है, यानी अभी बहुत टाइम चलेगा। प्राणाचार का कासांतक सिरप अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो एक बार कॉन्टेक्ट करिए, मैं आपको सप्लाई दूंगा। अधिक जानकारी के लिए आप मेरे से एक बार कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इसके बारे में आपको जो भी जानकारी चाहिए मेरे को बताइए, मैं आपको सप्लाई दूंगा।